नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साई फैमिली डॉक्टर में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बलगम वाली खांसी के घरेलू उपचार के बारे में। बलगम वाली खांसी आमतौर पर किसी अंदरूनी समस्या के कारण विकसित होती है और इसलिए अगर इसका समय पर इलाज न किया जाए तो ये गंभीर समस्याओं को पैदा कर सकती है। उदाहरण के लिए, अगर फेफड़ों में संक्रमण के कारण बलगम वाली खांसी विकसित हुई है और इसका समय पर इलाज शुरू नहीं किया गया है, तो ये संक्रमण अन्य अंगों में फैल सकता है। बलगम वाली खांसी बहुत तकलीफदेह होती है। इसका इलाज घरेलू नुस्खों से ज़्यादा बेहतर तरीके से किया जा सकता है। लेकिन कोई बड़ी समस्या हो या आपको तकलीफ ज़्यादा हो तो आप अपने डॉक्टर से तुरंत कंसल्ट करें। बलगम वाली खांसी में बार बार कफ बनता रहता है। गले में इन्फेक्शन होने पर भी बलगम वाली खांसी हो सकती है। अगर समय पर इस खांसी का इलाज न किया जाए तो इसकी वजह से कई तरह की बीमारियां हो सकती हैं। हालांकि बलगम वाली खांसी के घरेलू उपाय ज़्यादा कारगर होते हैं और इनकी मदद से आप घर पर ही खांसी को ठीक कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं बलगम वाली खांसी के घरेलू उपचार क्या हैं। बलगम वाली खांसी का देसी नुस्खा है शहद। हाँ दोस्तों, शहद को आप दो तीन तरीकों से बलगम वाली खांसी में इस्तेमाल कर सकते हैं। बलगम वाली खांसी के इलाज में शहद सबसे असरकारी तरीका है। एक चिकित्सकीय अध्ययन में पाया गया है कि रात को सोने से 30 मिनट पहले 1.5 चम्मच शहद खाने से कफ कम बनता है और नींद अच्छी आती है। शहद को गले की खराश और कफ दूर करने में काफ़ी कारगर माना गया है। इसे अगर आप अदरक के साथ खाते हैं, इससे सर्दी जुकाम और बलगम की समस्या भी ठीक हो जाती है। आप अदरक को घीस लें और उसमें 2 चम्मच शहद मिला लें। अब इस मिश्रण का दिन में 2 से 3 बार सेवन करें। बलगम वाली खांसी ठीक करने का उपाय है नींबू और शहद। नींबू की चाय या शहद की चाय या नींबू और शहद की चाय से गले को आराम मिलता है और कफ कम होता है। विटामिन सी इम्यूनिटी को बढ़ाने में मदद करता है और ये बलगम वाली खांसी का बेहतरीन नुस्खा है। बलगम वाली खांसी का घरेलू नुस्खा है अदरक की चाय। अदरक सूजन रोधी और एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर होती है। दिन में 2 से 3 कप अदरक की चाय पीने से गले को आराम मिलता है। बलगम वाली खांसी में ये बहुत कारगर उपाय होता है। बलगम वाली खांसी का देसी इलाज है विटामिन सी। विटामिन सी की बड़ी खुराक से इम्यून सिस्टम को बढ़ाया जाता है, जिससे कि शरीर खुद ही वायरस से तेजी से लड़ सके। जब तक कि लक्षणों में सुधार नहीं आता, तब तक दिन में 2 बार संतरा खाएं या संतरे का जूस पिएं। लेकिन याद रहे, जूस ठंडा नहीं होना चाहिए। थाइम और लौंग की चाय। थाइम यानी अजवाइन के फूलों को थाइम कहा जाता है। इस चाय को बनाकर पीने से भी आपके फेफड़ों में जमा हुआ बलगम निकलकर बाहर आ जाता है और आपको सर्दी बलगम वाली खांसी से राहत मिल जाती है। अध्ययन में सामने आया है कि थाइम और लौंग में एंटी माइक्रोबियल गुण होते हैं। एसेंशियल ऑयल या अर्क के रूप में ये श्वसन मार्ग में संक्रमण से लड़ने में शरीर की मदद करते हैं। थाइम और लौंग की पत्तियों को 10 मिनट तक पानी में उबालें और फिर छानकर पी लें। यदि आपको ज़्यादातर कफ और खांसी की समस्या रहती है तो आप रोज़ाना अदरक और गुड़ खा सकते हैं। इससे सर्दी, खांसी और गले के कफ में आपको काफ़ी आराम मिलेगा। इसके लिए आप अदरक को गैस पर गर्म कर लें और इसको थोड़ा सा घीस लें। अब गुड़ को थोड़ा सा मुलायम करके अदरक में मिला लें। इसे खाने से आपके गले को काफ़ी आराम मिलेगा। कफ वाली खांसी का घरेलू नुस्खा है भाप। भाप लेने से श्वसन मार्ग साफ होता है। इससे छाती में जमा म्यूकस भी टूट जाता है। कम से कम 5 मिनट तक गर्म पानी की भाप लें। गर्म पानी से नहाने से भी आराम मिलता है। कफ वाली खांसी का घरेलू उपचार है नमक के पानी के गरारे। गर्म पानी में एक चुटकी नमक डालकर गरारे करने से भी गले को आराम मिलता है। गले में इन्फेक्शन होने की समस्याओं को इस उपाय से ठीक किया जा सकता है। बलगम वाली खांसी का घरेलू उपाय है खूब पानी पिएं। शरीर को हाइड्रेट रखना बहुत जरूरी है। बलगम वाली खांसी के घरेलू नुस्खे में पानी पीना भी शामिल है। तरल पदार्थ लेने से गले में जमा कफ को पतला करने में मदद मिल सकती है। अदरक की चाय, जूस आदि लें। आपको गर्म या मसालेदार पदार्थ नहीं खाना है। यदि आपकी छाती में बलगम जमा है तो प्याज और नींबू का रस इस्तेमाल कर सकते हैं। कफ को दूर करने का ये काफ़ी अच्छा उपाय है। इसके लिए आप प्याज को छील कर पीस लें। अब इनमें नींबू का रस मिलाकर इसे एक कटोरी में उबाल लें। अब इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर पी लें। इसे पीने से आपको काफ़ी राहत मिलेगी। काली मिर्च में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, जिससे शरीर को रोगों से लड़ने की क्षमता मिलती है। इसके अलावा खांसी और बलगम की शिकायत होने पर भी काली मिर्च का इस्तेमाल करना चाहिए।
आप काली मिर्च को पीस लें। अब इसमें 1 चम्मच शहद डालकर इसे थोड़ा-सा गर्म कर लें। इसे आप सुबह-शाम खा सकते हैं। हल्दी गर्म तासीर की होती है, इसलिए कफ और खाँसी होने पर हल्दी का सेवन करने की सलाह दी जाती है। औषधीय गुणों से भरपूर हल्दी का सेवन करने से जुकाम में आराम पड़ता है। इसके अलावा खाँसी और बलगम होने पर भी कच्ची हल्दी खाने की सलाह दी जाती है। इसके लिए कच्ची हल्दी का रस मुंह में डालकर कुछ देर तक रखें। इसमें कफ में काफ़ी आराम पड़ेगा। इसके अलावा आप दूध में भी कच्ची हल्दी डालकर पी सकते हैं। दोस्तों, यह थी कुछ घरेलू नुस्खे जो आपके बलगम वाली खांसी को कम कर सकते हैं। लेकिन कुछ मामलों में आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके सलाह लेनी ज़रूरी होती है। अगर आपको बहुत दिनों तक खांसी है, बलगम आता है, साथ में और कुछ लक्षण दिखाई पड़ते हैं जैसे बुखार, सांस लेने में दिक्कत होना, कमजोरी होना, छाती में दर्द होना, तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और मेडिसिन की जानकारी के साथ। धन्यवाद।